गुड मॉर्णिंग ओल अफ यू खल हमने शितीश खल हमने हमारी पाठे पुल्सक शितीश से चैप्टर फॉर्टीन चंद गहना सी लोड़ती बेर यह कविता पढ़ना शुरू की थी कल हमने इसका लास्क पैरा यहाद पढ़ा था चुप खड़ा पगुला डुबाय टांग जल में देखते ही मीन चंचल द्यान निद्रा त्याकता है चट दबा कर चोच में नीचे गले के डालता है यहाँ तक हमने कल कविता पढ़ी थी चली अब आगे पढ़ते हैं कविता एक काले माथ वाली चतुरी चड़िया श्वेत पंखो के छपाटे मार फौरन तूट पढ़ती है भरे जल के रुदे पर एक उजली चटुल मचली चोच पीली में दबा कर दूर उड़ती है गगन में चली ये कवि क्या कहते हैं देखते हैं कवि कहते हैं एक काले सरवाली चालाग चुड़िया अपने सफेद पंखो के जपाटे के जपाटे से जल के रुदे पर तेजी से तूट पड़ती है एक चुड़िया तेजी से पंख हिला कर पानी में एक चतुर चुड़िया अपने पंखों को अपने पंखों से उड़ कर जल पर तूट पड़ती है और एक चतुर मच्छली को अपने पीले चोच में दबा कर आसमार में उड़ जाती है चलिए आगे रीट करते हैं कविता ओ यही से भूमी उची है यहां से रेल की पट्री गई है ट्रेन का टाइम नहीं है मैं यहां स्वच्छन्द हूँ जाना नहीं है कवि कहते हैं इसी जमीन पर आगे से एक रेलवे की लाइन गई है लेकिन अभी ट्रेन का समय नहीं हुआ है कवि को कहीं जाने की जल्दी भी नहीं है इसलिए वह वहां के सुन्दर्ता को अपनी आखों में मन भर कर उतारने के लिए पूरी तरह से आजाद है चली आगे रीट करते हैं कविता सुन पढ़ता है मीठा मीठा रस टपकाता सुंगी का स्वर टेंटें टेंटीं सुन पढ़ता है वनसली का रदे चिर्था उठता गिर्था सारस का स्वर टेटो टेटो कवि कहते हैं इस बंजर भूमी पर भी तोती का मीठा सुर सुनाई पढ़ता है सारस की आवाज जंगल के सीनी को चीरते हुए निकल जाती है चलिए लास्ट पैरा पढ़ेंगे कविता का मन होता है उठ जाओं में पर फैलाए सारस के संग जहां जुगल जोडी रहती है हरे खेत में सच्ची प्रेम कहानी सुन लू चुपे चुपे आगे कवि कहते हैं कवि का मन करता है कि वो उसी सारस के साथ पंक फैला कर उठ जाए कवि उड़कर वहां पहुँचना चाहता है जहां हरे खेत में कोई प्रेमी युगल छुपकर मिल रहे है वहां दबे पाउँ जाकर कवि उसकी प्रेम कहानी सुनना चाहता है गाउं का कितना सुन्दर वर्णन किया है किदानात अगरवाल जी ने यहां यहां कवीता आपकी कम्प्लीट होती है